एक पेड़ पर छोटी सी चिड़िया रहती थी। एक दिन एक बिल्ली उसे पकड़ने के लिए पेड़ पर चढ़ने लगी। चिड़िया घबरा गई, लेकिन तुरंत एक उपाय सूझ गया। वह जोर जोर से अपने पंख फड़फड़ाने लगी और नीचे पड़े सूखे पत्तों की ओर उड़कर गई। बिल्ली समझी कि चिड़िया वहीं गिर गई है। बिल्ली जैसे ही नीचे कूदी, चिड़िया फट से उड़कर दूर आसमान में चली गई। बिल्ली चकित रह गई और चिड़िया बच गई। सीख: मुश्किल समय में शांत दिमाग और समझदारी से काम लेना चाहिए।